तो बता रहे हैं हम कुछ यहाँ पर महिलाओं से कुछ सवाल करते हैं। तो लोकसभा का चुनाव आ रहा है, आप किसको वोट देंगे? जयराम महतो को। तो यहाँ पर जैसे मुख्य रूप से 3 उम्मीदवार का नाम आया है। जैसे एक जो जयराम महतो है जो जेएल कैंप से है, और दूसरे और है इधर बीजेपी का गठबंधन जो आजसू है उसमें सीपी चौधरी है, और यहाँ जेएमएम से। दादी आपसे कुछ सवाल है। लोकसभा का चुनाव आ रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं इधर चर्चा है जयराम महतो का, तो क्या लगता है जयराम महतो जीत पाएंगे कि नहीं? एकदम जीतेगा। जयराम महतो लाइक है वो, और जयराम महतो जिताएंगे। हम लोग का झारखंडिया का वैल्यू नहीं देता है, घूम जाते हैं तो इसलिए हम लोग झारखंड के हैं तो और झारखंड का ही उजाला रखेंगे, करेंगे और जयराम महतो जिताएंगे। इधर गिरिडीह का लोकसभा का जो चुनाव है इसमें 3 उम्मीदवार मुख्य रूप से नजर आ रहे हैं, जयराम महतो, सीपी चौधरी और मथुरा प्रसाद महतो। उन तीनों में मतलब जोरदार टक्कर है। तो क्या लगता है, और जो मथुरा प्रसाद महतो जेएमएम से खड़ा है, इधर का जो क्षेत्र है ये मुख्य रूप से जेएमएम का गढ़ माना जाता है, तो क्या लगता है सीपी चौधरी के अलावा और जो मथुरा प्रसाद महतो हैं जीत जाएंगे हो सकता है इधर से? जब इलेक्शन होता है तब वो दिखाता है, यहाँ वो लाइक नहीं है अब। और अब इतना जागरूक हो गया है सब पब्लिक, ये सब आपको अपन सब देख रहा है, इसलिए हम लोग जयराम महतो के जिताएंगे और जयराम महतो के ही के वोट देंगे बस। तो जैसे कि सीपी चौधरी तो यहाँ पर नहीं आते हैं, लेकिन उनका गठबंधन बीजेपी से है, तो नरेंद्र मोदी को जानते होंगे आप लोग, तो उनको देख के वोट नहीं दीजिएगा ना। तो अब सीपी चौधरी आएगा तो खेदड़ के निकाल देंगे। अच्छा, ठीक है। यहाँ पर एक नेता खड़ा है सीपी चौधरी, जिनका गठबंधन बीजेपी से है, तो उनके साइड में नरेंद्र मोदी का फोटो लगा रहेगा, तो नरेंद्र मोदी को देख के उनको वोट नहीं दीजिएगा? हम की जानो हम जानो ये खाली भोटवा समय में निकल तो देखे ले हमरा देख हम नेता लगी पूरा बाबू कहां गायब रह। पूरा भारत में देखल जा है कि सब कोई बोलथिन कि तो वो यार के लायक ना रहते तो बोला जाता है कि पूरा भारत में मोदी का चर्चा है, मोदी का बीजेपी का ही शासन बन रहा है। जो अपोजिट जितने भी शासन थे वो धीरे धीरे खत्म हो रहे हैं। तो अबरी बेटी के बाप के देख के बेटी की बियाह कर भी अबरी ना लड़का के देख के देवी। हाँ, लड़का के देख के नहीं दो थी, लड़का के आजकल देखना है, बाप के देख के क्या दू? जयराम महतो के तोनी कौन तरह से सपोर्ट कर रहा है सब नोटो दबे सीपी चौधरी चीनो चाची, सीपी चौधरी चीनो है ना ना चिन्होई तो अनेक सांसद लोग कैसे चीनो कैसे ना चिन्हतै उ चिन्ह कहियो लेना के हमने भेट भेले ना के हमने कैसे चिन्हबै? मथुरा प्रसाद के तो चिन्हे तो ओकरो ना चिन्होई जेएमएम से खड़ा तो अभी ककरा वोट देबी? अबे जयराम बाबू के खाली जयराम महतो हमने चिन्होई ककरो। चाची लोकसभा के चुनाव आ रहा है, 3 उम्मीदवार हथिन, मथुरा प्रसाद महतो, सीपी चौधरी और जयराम महतो, ककरा वोट देबा? जयराम महतो देबे ककरा देबे? काहे सब सीपी चौधरी के राज में काम नहीं हुआ है का? ना कुछ ना जाने नहीं तो इधर जैसे कि जेएमएम का गढ़ था, जेएमएम में यहाँ काफी मात्रा में काम हुआ है इधर का क्षेत्र में, तो जेएमएम के नाम से मथुरा प्रसाद भी खड़ा हो रहे हैं, क्या उनको वोट दीजिएगा कि नहीं दीजिएगा? नहीं देंगे, हम जयराम महतो के देंगे। और जयराम महतो के नहीं देवे तो हमें 2 बजे रतिया उठ के जाए कोलवरिया में जाए तो गड़वे रख दो। वो कहाँ से आके बसल है हमारे देशवा में गड़वा, तो हमरे वो डंटा देखते डंटा देखो तो ओकरो हम डंटा देखो कि हमारे देश में कलवरी है, कोलवरी हमारे कलवरी तो बलवान देखबे तो हम कहाँ से बलवान देख, हमहू बलवान तोरा दिखाई देबो, तो हमरा एक डंडा मारो तोरा 2 डंडा मार के कान रखे तोरा उल्टा देबो, तोरा की करना है? बोलेरो क्या कहे तो बोलेरो से बात करबे ओकरा, तो बोलेरो से कबा हम मारबो तो मार के हम की तरह छोड़ देबो, लेकिन हम अपन देश में तो हम देखेबो राज, तो काहे से तो तोरा डिप्टी मिलल हमारे देश में। तो की लागो जयराम महतो जीतो तो तोनी खातिर खड़ा हो तो लड़तो? हां लड़ता, हमनी साथ अब जरूर लड़ता है, और वो हमनी के बनता है, बनाएबे ओकरा बनाए के और हमनी के बनते। मतलब हमनी जिताए देबो ओकरा ने? हां जिताना है तो जिताना है, तो ओकरा नोटो दिए तो वोटो दिए तो से को नाम बिक रहा है। अभी जैसा कि देख रहे हैं कि जयराम महतो बोल रहा है कि नोट भी देना होगा, वोट भी देना होगा, काहे कि कोई बड़ा राजा महाराजा के खानदान से नहीं आता है, एक किसान का बेटा है। ओए कोई वरवा बेचबे 2 टका मिला के ओकरा ऊंचा करबे, लेकिन करबे बनैबे। लोकसभा का चुनाव में जैसा कि 3 उम्मीदवार है, 2 जैसा कि बोला जा रहा है लोगों को कि 2 बूढ़ा काढ़ा है,
और एक नवयुवक है जयराम महतो। तो क्या लगता है बूढ़ा काड़ा को वोट देंगे कि नया काड़ा को देंगे? नया काड़ा हम लोग के बीच में आया है वो दमदार टाइगर, तो किसको दीजिएगा बोलिए कुछ? जयराम महतो के।